हर हर महादेव। नरेंद्र भाई, सर्दी खांसी से मेरी इतनी तबीयत ख़राब हो गई, बुखार तक आ गया और ठंडी ठंड लग रही थी और पूरा बदन दर्द कर रहा था। भाई गांव में एक डॉक्टर मिल गया, उससे टैबलेट लिया तो रात को सो गया। शादी में मैंने अटेंड नहीं कर पाई पूरी सही तरीके से। फिर मैं अभी ये गिलो लेकर आया हूँ, उसका काढ़ा बना के पीऊँगा, जिससे ये देखो, ये गिलो है, ये अदरक है और ये निर्गुंडी है, निर्गुंडी। इसका काढ़ा बना के पी रहा हूँ। ये देखो, ये काली मिर्ची है, ये लहसुन है, ये अदरक है, ये लौंग है, ये नील गुड़ की पत्ती है और ये गिलो है। इसको बांट के बढ़िया अब यार काढ़ा बनाऊंगा, इसमें हल्दी मिलाऊंगा, तुलसी की पत्ती मिलेगी, तब जाके ये काढ़ा तैयार होगा और फिर आराम मिलेगा मेरे को।